बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आयशा ख़ान और आज मैं आपके लिए बनाने लगी हूँ चॉकलेट ब्राउनी केक। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। बहुत सॉफ्ट, बहुत मज़ेदार बना है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। जी, ये मैंने 2 अंडे, हाफ़ कप मलाई और 1 चम्मच कोको पाउडर को बीट कर लिया है। आप भी इसको बीट कर लें या इसको फेंट लें। तो जी, अब इसमें 1 कप मैदा, हाफ़ कप चीनी और 2 बड़े चम्मच कोको पाउडर के अच्छे से मिक्स कर लीजिए। टेबल स्पून कोको पाउडर जो है वो टेबल स्पून लेना है और अच्छे से मिक्स कर लीजिए इसको। जी, कोको पाउडर इसमें इसलिए ज़्यादा डलेगा कि ये चॉकलेट ब्राउनी है और इसमें कोको पाउडर ज़्यादा यूज़ होता है। अब इसमें 1 चम्मच बेकिंग पाउडर डाल लीजिए और इसको अच्छे से बैटर को मिक्स कर लीजिए। जी, इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसी तरीके का, जैसा कि ये मेरा बैटर नज़र आ रहा है, इस तरीके का बैटर बनना चाहिए, सॉफ्ट। और अगर आपको लगे कि ये थोड़ा सा सख्त है तो इसमें 2 चम्मच दूध ऐड कर सकते हैं। अब मैंने अपने पैन को ग्रीस कर लिया है और ये सारा मैं बैटर इसमें डाल दूँगी। जी, आप जिस भी बर्तन या जिस देगची में बना रहे हैं उसको पहले से जो है प्री हीट के लिए चूल्हे पे रख दें। इतने ये जो है मैं सेटल करती हूँ। जी, ये देखिए मैंने देगची में एक प्लेट उल्टी करके रख दी और इसको मैंने प्री हीट कर लिया है। इसमें अब हम अपना ये मोल्ड रख देंगे। जी, अब इसे मैं 30 मिनट के बाद चेक करूँगी। जी, मैं इसे नाइफ़ से चेक करने लगी हूँ। अगर ये बैटर नाइफ़ पे लग जाए तो इसका मतलब है कि ये नहीं पका, लेकिन मेरी जो है मेरी नाइफ़ बिल्कुल क्लीन आई है, ये पक चुका है, अब तैयार हो चुका है। देखिए इसे मैंने निकाल लिया, अब इसे ठंडा करती हूँ। जी, देखिए माशाल्लाह से कितना मज़ेदार चॉकलेट ब्राउनी केक तैयार हो गया है। बहुत मज़े का बना है। आप इस पे चाहें तो चॉकलेट की टॉपिंग भी कर सकते हैं। होममेड चॉकलेट की रेसिपी मेरे चैनल पे मौजूद है, आप वहाँ से देख सकते हैं। जी, मेरी वीडियो को जो है आप लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये बहुत आसान रेसिपी है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। इंशाल्लाह फिर किसी और वीडियो में मुलाकात होगी। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।